फर्स्ट स्टेप होगा हमारा, स्कैनर से हम लोग कार को स्कैन करेंगे और चेक करेंगे ये DTC कौन सा आ रहा है। अब चलिए हम लोग स्कैन करते हैं। अभी स्कैन करने के बाद पता चला हमारे पास यहाँ पे 3 DTC है। जो एक है रैंडम मल्टीपल सिलेंडर मिसफायरिंग बोल के आ रहा है। सेकेंड है हमारे पास जो नंबर 2 सिलेंडर मिसफायरिंग बोल के, यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर 2 सिलेंडर मिसफायरिंग, यानी कि हमें प्रॉब्लम का रीज़न पता चल गया। इंजन के 2 नंबर सिलेंडर में मिसफायर हो रहा है। ये मिसफायर क्यों हो रहा है इसको हमें चेक करना है। ये स्पार्क प्लग खराब है, या फिर इग्निशन कॉइल खराब है, या फिर इंजेक्टर खराब है, या फिर वायरिंग पे कहीं पर प्रॉब्लम है, या फिर फ्यूल पर प्रॉब्लम है। किस जगह पर प्रॉब्लम है इसको हमें प्रैक्टिकली चेक करना है।